Good morning, dear students. Today we have new chapter about value of class 8th, Waiting for the Rain. The name of the chapter is Waiting for the Rain by Kamakshi Bala Subramanian. So my dear students, as we all know that rain is a very essential part of our life. कि बारिश की बहुत वैल्यू होती है एंड स्पेशली अगर बारिश की वैल्यू रेन की वैल्यू पूछनी है तो एक फार्मर से पूछिए, एक पीजेंट से पूछिए, एक फार्मर से पूछिए कि कैसे उसकी जो पूरी लाइफ होती है वो फार्मिंग के ऊपर और फार्मिंग बारिश के ऊपर डिपेंड करती है. सो लेट्स स्टार्ट दिस चैप्टर. सो एज आई टोल्ड यू that value is the center figure of this chapter. So I hope it rains at least today. Value ने सोचा कि आज तो बारिश हो जाए, आज तो बारिश हो. आई होप, आज मुझे उम्मीद है कि रेन्स एट लीस्ट टुडे, कि कम से कम आज तो बारिश होगी. ऐसे ही ओपन हिज आई, जैसे ही उसने अपनी आंखें खोली. एंड वेलू वॉज अ फार्मर. वेलू कौन था? एक फार्मर था. द सन वॉज बिगनिंग टू राइज. सूरज निकलने लगा था. ग्लोइंग क्रिम्सन लाइक फायर. और वो क्रिम्सन मीन्स होता है ब्राइट पर्पलिश रेड कलर, है ना. और जब सनराइज़ होता है मॉर्निंग में तो आप देखेंगे कि सन का जो कलर होता है वो प्योर रेड नहीं होता है, वो क्रिम्सन होता है. इट मीन्स वो ब्राइटनेस लिए वो होता है, पर्पलिश लुक उसमें होता है ना. तो क्रिम्सन की तरह से, क्रिम्सन लाइक फायर, जैसे आग होती है, इस तरह से सूरज ने निकलना शुरू किया. वैल्यू स्कैन द स्काई. स्कैन मतलब लुक. वैल्यू ने ऊपर आसमान में देखा. देयर वॉज नॉट अ क्लाउड. कोई बादल नहीं था वहाँ पर, बादल नहीं थे. इट डजंट टुक एनकरेजिंग. ही मटर टू हिमसेल्फ एंड गॉट अप. और वो फिर क्या होता है? मटर मतलब अपने आप से बात करना, लाइक, है ना. उसने अपने आप से बात की और वो उठ गया. क्या कहा उसने? इट डजंट लुक एनकरेजिंग. की बस कुछ कह नहीं सकते. जैसे एक पर्सन डिजेक्ट होता है ना, तो वो बोलता है इट डजंट लुक एनकरेजिंग, है ना, कि एनकरेज जैसा नहीं लग रहा है. रेन और नो रेन, बारिश होगी या नहीं. या फार्मर वेक्स अप अर्ली. बारिश हो या ना हो, एक फार्मर जो होता है वो अर्ली मॉर्निंग में उठता है. वैल्यू वर्कड हार्ड. वैल्यू बहुत वर्क हार्ड करता था. हिज पीस ऑफ लैंड नेवर फेल्ड हिम. और उसके जो पीस ऑफ लैंड था, जो उसकी ज़मीन थी ना, उसने भी उसको कभी फेल नहीं किया था. सीज़न आफ्टर सीज़न, एक के बाद एक मौसम, ही कल्टिवेटेड इट. वो इसे कल्टिवेट करता था. हार्वेस्टिंग ज्वार वन सीज़न एंड दाल द नेक्स्ट. एक हार्वेस्ट करता था, उगाता था. एक सीज़न में ज्वार और दूसरे सीज़न में दाल, नेक्स्ट सीज़न में दाल. थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल ही वर्कड, वो वर्क करता था. नेवर थिंकिंग ऑफ रेस्ट ऑफ टेकिंग अ हॉलीडे. ना तो वो कभी रेस्ट करने का सोचता था और ना ही कभी वो कोई छुट्टी हॉलीडे लेता था. फॉर नियरली 6 ईयर इट हैड बीन सो. लगभग 6 ईयर्स तक ऐसा चलता रहा. एवर सिंस ही हैड गॉट हिज ऑन पीस ऑफ लैंड. और अब उसके पास अपना पीस ऑफ लैंड था, अपनी ज़मीन थी. बट दिस ईयर टर्न्ड आउट टू बी डिफ़िकल्ट. लेकिन इस साल डिफ़िकल्ट हो गई, सिचुएशन डिफ़िकल्ट हो गई. एट द एंड ऑफ समर के एंड में द रेन्स डिड नॉट कम. बारिश नहीं आई. वेलू एंड हिज नेबर्स वेटेड बट देयर वेटिंग डिड नॉट एंड. वेलू और उसके नेबर्स ने बहुत वेट किया, लेकिन उनकी जो वेट था उसका वेटिंग का कोई एंड नहीं हुआ. डेज वीक्स एंड मंथ्स, महीने, हफ्ते और मंथ्स पास्ट, गुजर गए. एंड स्टिल देयर वाज नो रेन. और अभी भी कोई बारिश नहीं थी. द फील्ड्स ले अनटेंडेड. द अर्थ हार्डेंड, क्रस्टेड एंड क्रैक्ड. और जो फील्ड्स थे वो भी अनटेंडेड पड़े हुए थे. अनटेंडेड मतलब जैसे अननोटिस्ड होते हैं, ऐसे पड़े हुए थे. द अर्थ हार्डेंड. और जो अर्थ थी वो हार्डेंड हो गई थी, बहुत सख्त हो गई थी. क्रस्टेड एंड क्रैक्ड, वो क्रस्ट हो गई थी और क्रैक्ड हो गई थी, क्रस्ट हो गई थी. फॉर्म द हार्ड आउटर कवरिंग. उसकी जो ऊपरी परत थी बहुत हार्ड हो गई थी. एंड क्रैक्ड, उसमें दरारें पड़ गई थी. द बैरन लैंड लुक्ड फॉरलॉन एंड द फार्मर्स. फॉरलॉन मीन्स नेग्लेक्टेड, अबेंडन, जैसे कि बिल्कुल नेग्लेक्टेड हो गई हो, ऐसे ही फॉरलॉन. एंड द फार्मर्स लिव्ड एंटायरली ऑन होप. ज़मीन ऐसे पड़ी रही और जो फार्मर्स थे वो पूरी तरह से किसी उम्मीद में बंधे हुए थे. एवरी डे दे होप दैट द रेन्स वुड कम. और उन्हें रोज़ाना ये एक उम्मीद होती थी कि बारिश आएगी, कि काश बारिश हो, है ना. तो एक फार्मर को होती ही है कि उसको बारिश की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है. और वहीं पे वो फार्मर है कि उसने सोचा कि कम से कम आज तो बारिश होगी. और यही वैल्यू ने उस दिन सोचा. राइट नाउ समवन सेड, किसी ने कहा, वी ऑट टू सेक्रीफाइस एन एनिमल, कि हमें एक एनिमल की बलि देनी चाहिए, सेक्रीफाइस करना चाहिए. अ गॉड, एक बकरी की. दे विल प्लीज द हेवंस एंड द हेवंस विल सेंड
डाउन रेन। ऐसा बोलते हैं कि भाई ऊपर वाला अगर खुश होगा, अगर हम बलि देंगे तो ऊपर वाला खुश होगा, और जब ऊपर वाला खुश होगा तो वो नीचे बारिश भी भेजेगा। वैल्यू डिडंट एग्री, और इस बात से वैल्यू एग्री नहीं था। ही सैड, उसने कहा कि द रेन केम ऑल दीज ईयर्स विदाउट एनी सच सेक्रीफाइस, की इन सालों में बारिश बिना किसी सेक्रीफाइस के आती रही। आई कांट सी हाउ किलिंग अ गोट विल ब्रिंग रेन, कि मैं नहीं समझता कि किस तरह से एक गोट को किल करने से बारिश आ सकती है। ही डिसाइडेड टू गो टू द वेदर ऑफिस इन द सिटी एंड टॉक टू समवन, और उसने डिसाइड किया कि वो डिसाइडेड टू गो, उसने वेदर ऑफिस में सिटी में जाने का और किसी से बात करने का डिसाइड किया। बट द पीपल एट द वेदर ऑफिस said they couldn't really tell him when the sky would gather clouds and bring rain। लेकिन वहाँ पर जो लोग थे वेदर ऑफिस में, उन्होंने कहा कि वो सच में नहीं बता सकते कि स्काई है ना कब क्लाउड्स को गैदर करके लाएगा और कब बारिश होगी। वी आर एट लॉस्ट आवर सेल्व्स, हम तो खुद अचंभित हैं। दैट दे एक्सक्लेम्ड, उन्होंने कहा। सो मैनी फेवरेबल कंडीशंस बट स्टिल नो रेन, वेरी ऑड। बड़ी अजीब सी बात है कि सारी सिचुएशन, सारी कंडीशंस बिल्कुल फेवरेबल है, लेकिन फिर भी बारिश नहीं है। वैल्यू 2 वाज एट अ लॉस, वैल्यू भी एट अ लॉस मीन्स आर सर्टेन अबाउट हाउ टू प्रोसीड, है ना, कि उसे खुद नहीं समझ में आया कि आखिर माजरा क्या है, ये बात है क्या, आखिर ऐसा क्या हो रहा है ना। ही वॉक बैक टू द विलेज, वो वापस विलेज में गया। टायर्ड एंड डिजेक्टेड, वो बहुत थका हुआ था। एंड डिजेक्टेड, बहुत हताश था। ही वॉज थर्स्टी, वो प्यासा था। एंड द डस्ट मेड हिम कफ एंड स्नीज, और जो डस्ट थी, है ना, उसने उसको कफ भी कर दिया था। एंड स्नीज, उसको छींके भी आ गई थी। ही डिसाइडेड टू रेस्ट फॉर अ वाइल, और उसने थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने का डिसाइड किया। ही सॉ लार्ज ट्री, उसने एक बड़ा सा पेड़ देखा। इट शेड वॉज कूल एंड इन्वाइटिंग, और उसका जो शेड थी वो बहुत ठंडी थी और इन्वाइटिंग थी। लग रहा था कि वो उसको अट्रैक्ट कर रही है। एज ही सैट डाउन, और जब वो नीचे बैठा तो ही नोटिस, तो उसने नोटिस किया दैट एन ओल्ड वुमन वॉज ऑल्सो सिटिंग देयर, कि वहाँ पर एक ओल्ड वुमन भी बैठी हुई थी। शेल्टरिंग फ्रॉम द सन, जो शेल्टर लिए हुए थी उस ट्री की, सन से बचने के लिए। हर स्किन वॉज रिंकल्ड, उसकी स्किन पर रिंकल पड़े हुए थे, झुर्रियाँ पड़ी हुई थी। बट हर आइज स्पार्कल्ड व्हेन शी स्माइल्ड, लेकिन जब उसने स्माइल किया तो उसकी आंखों में चमक थी। शी लुक्ड एट वेलू, उसने वेलू की तरफ देखा। एंड हर स्माइल ग्रीव वाइडर, और उसकी स्माइल पहले से भी ज़्यादा वाइडर हो गई। हर रिंकल्स डीपर, और उसके जो रिंकल्स थे वो भी डीपर हो गए। व्हाट आर यू स्माइलिंग एट अम्मा, वेलू आस्क्ड, वेलू ने पूछा कि अम्मा आप क्यों स्माइल कर रही हैं। व्हाट आर यू स्माइलिंग एट, आप किस चीज़ पर स्माइल कर रही हैं। विदाउट द रेन्स देयर इज नथिंग टू स्माइल अबाउट, बारिश तो है ही नहीं, तो देर इज़ नथिंग टू स्माइल अबाउट, तो स्माइल करने जैसी भी कोई चीज़ नहीं है। येस येस यू आर राइट, द ओल्ड वुमन सेड, उस औरत ने कहा कि हाँ हाँ तुम ठीक कह रहे हो। द स्माइल लीविंग हर लिप्स, और स्माइल उसके लिप्स पर आ गई। आई वंडर व्हाट आई हैव डन टू डिजर्व दिस, वैल्यू बिगन, वैल्यू ने अब वैल्यू बिगन हुआ कि शुरू हुआ। आई वंडर, कि मुझे बहुत आश्चर्य है। व्हाट आई हैव डन टू डिजर्व दिस, कि मैंने ये सब करने के लिए, अगर मैंने ये सब डिजर्व करने के लिए क्या किया। आई हैव वर्कड हार्ड एंड ऑनेस्टली, मैंने बहुत ऑनेस्टली, बहुत ईमानदारी से बहुत हार्ड वर्क किया। येस आई एम बीइंग पनिश्ड, हाँ मैं पनिश किया जा रहा हूँ। विदाउट द रेन्स आई कांट टिल द लैंड, बिना बारिश के मैं खेतों को नहीं जोत सकता, उनकी जुताई नहीं कर सकता। इफ़ आई डोंट टिल द लैंड नो क्रॉप विल ग्रो, और अगर मैंने ज़मीन को नहीं टिल किया, नहीं बोया, नहीं टिल किया, नहीं उसमें पसीना बहाया, है ना, तो मैं कोई क्रॉप भी नहीं उगा पाऊंगा। व्हाट विल हैपन टू मी, तो फिर मेरे साथ क्या होगा। हाउ शैल आई फीड माई फैमिली, मैं अपनी फैमिली को खाना कैसे खिलाऊंगा। ही आस्क्ड, उसने पूछा, समवॉट बिटरली। ही वॉज नॉट स्पीकिंग टू एनीवन इन पर्टिकुलर, बट द ओल्ड लेडी थॉट दैट ही वॉज ओपनिंग हिज हार्ट टू हर। हालांकि उस वेलू ने किसी से कुछ नहीं कहा था, लेकिन फिर भी उस ओल्ड लेडी को लगा कि वो अपना दिल उसके सामने खोल रहा है। इट मीन्स कि वो बहुत ही ऑनेस्टली अपने मन की जो बात है वो उससे कर रहा है। परहैप्स यू हैव वर्क टू हार्ड, शी सैड, उसने कहा कि शायद तुमने बहुत हार्ड वर्क किया है। व्हाट डू यू मीन, कैन एनी वन वर्क टू हार्ड, तुम्हारा क्या मतलब, कि क्या कोई वर्क हार्ड कर सकता है, इतना वर्क हार्ड कर सकता है। आई हैव ओनली डन व्हाट माई हार्ड वर्किंग फार्मर्स वुड डू, मैंने इतना ही हार्ड वर्क किया है जितना कि कोई भी हार्ड वर्किंग फार्मर करेगा। आई शैल वर्क एंड नेवर रेस्ट अंटिल आई एम टू ओल्ड, और मैं हमेशा काम करूँगा, इतना ही काम करूँगा, इतनी ही मेहनत करूँगा जब तक मैं बूढ़ा नहीं हो जाऊँगा। दिस इज़ द फर्स्ट सीज़न इन 5 नो 6 ईयर्स, ये 5 नहीं 6 सालों में ये पहला ऐसा मौसम है दैट आई हैव नॉट सॉन, कि मैंने कुछ नहीं उगाया, नॉट प्लॉट, नहीं मैंने खेतों को जोता। ओह इट इज़ हार्ड नॉट टू बी एबल टू वर्क, अरे ये बहुत मुश्किल
इट्स हार्ड नॉट टू बी एबल, ये बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन है कि वर्क करने के लिए एबल होना, सेड वैल्यू अ लिटिल एंग्रीली, वैल्यू ने थोड़ा नाराज़ होते हुए कहा। बट माई सन, लेकिन मेरे बच्चे, दैट इज़ व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट, हाँ यही तो बात है जिसके बारे में मैं बात कर रही हूँ। यू हैव स्ट्रेंथ एंड नाउ, तुम्हारे पास ताकत है, यू कैन वर्क विदाउट अ ब्रेक, तुम बिना किसी ब्रेक के वर्क कर सकते हो। बट हैव यू थॉट अबाउट द लैंड, लेकिन तुमने क्या कभी लैंड के बारे में सोचा है? द अर्थ वर्क्स टू, कि जो अर्थ होती है ये भी बहुत काम करती है। व्हेन यू प्लॉ एंड सो द प्लांट, जब आप प्लॉ करते हो, खेतों को जोतते हो, उसमें बीज बोते हो, एंड प्लांट, और प्लांटेशन करते हो। द अर्थ हैज़ वर्कड फॉर ईयर्स, सेंचुरीज, इन फैक्ट थाउजेंड्स ऑफ ईयर, तो जो अर्थ होती है वो सालों तक, सेंचुरीज तक और 1000 ईयर तक कंटिन्यू वर्क करती है। द सॉइल, द लैंड, वो ज़मीन, वो भूमि। द अर्थ, शुडन समवन लेट द लैंड रेस्ट अ बिट, है ना। द ओल्ड वुमेन सेड सॉफ्टली स्माइलिंग, उसने कहा कि क्या ये ज़मीन भी कभी थोड़ा रेस्ट करती है? रेस्ट, लेट द लैंड रेस्ट, रेस्ट, इस लैंड को रेस्ट करने दें। आई डोंट अंडरस्टैंड, मैं नहीं समझा। वैल्यू लुक्ड एट हर अ लिटिल पजल्ड, वैल्यू ने थोड़ा सा पजल होते हुए उसकी तरफ देखा। येस माई सन, हाँ मेरे बच्चे, दैट इज़ अ डिफ़िकल्टी, यही तो परेशानी है। यू डोंट रियलाइज़, तुम लोगों को, यू डोंट रियलाइज़, तुम्हें एहसास ही नहीं है, दैट द अर्थ इज़ ओल्ड, की जो अर्थ है ये भी ओल्ड है, बट नेचर इज़ मदर टू ऑल ऑफ अस। मदर, जो नेचर होती है वो हम सबके लिए माँ होती है। टू यू एंड टू मी, तुम्हारे लिए और मेरे लिए। एंड टू द ट्रीज, पेड़ों के लिए। द वाटर, वाटर के लिए। एंड द सॉइल, और ज़मीन, और इस सॉइल, इस मिट्टी के लिए। शी टेक्स केयर टू गिव हर चिल्ड्रन द रेस्ट दे नीड, और वो बहुत ध्यान रखती है अपने बच्चों को वो देने के लिए जिसकी उन्हें ज़रूरत है। वेलू बिगिन टू अंडरस्टैंड, और वेलू अब समझा, समझने लगा। व्हेन द रेन्स डोंट कम, जब बारिश नहीं आती, यू आर डिजेक्टेड, तो तुम हताश हो जाते हो। बट इन दैट वे द लैंड इज़ लेफ्ट अलोन, लेकिन उस सिचुएशन में, उस तरीके से जो लैंड होती है वो अकेली रहती है। द लैंड लाइज अंडर डिस्टर्ब्ड, और जो लैंड होती है वो बिना डिस्टर्बेंस के रहती है। स्टेयरिंग एट द स्काई, रेस्टिंग, और वो स्काई की तरफ देखती है और रेस्टिंग, रेस्ट करती है। एंड व्हेन इट द रेन कम, और जब बारिश आती है, रेन्स कम, जब बारिश आती है, तो इट विल स्प्रिंग बैक इनटू एक्टिविटी, फ्रेश एंड रेडी फॉर योर क्रॉप, तो वो क्या होती है, बहुत एक्टिव होती है, वो फ्रेश होती है और रेडी हो जाती है आपकी फसल के लिए। गो होम माई सन, मेरे बच्चे घर जाओ। नेचर नोज अ थिंग और टू, गो होम शी सेड एंड गॉट अप, नेचर जानती है एक दो चीज़ों को। गो होम, घर जाओ, एंड शी सेड, उसने कहा, एंड गॉट अप, और वो उठ गई। शी वॉकड अवे, वो चली गई। आफ्टर अ वाइल वैल्यू टू, कुछ देर बाद वैल्यू भी चला गया। गॉट अप, उठा, एंड वॉकड होमवर्ड, और घर की तरफ चला गया। ही थॉट अबाउट द लैंड, उसने लैंड के बारे में सोचा। हिज बेलवेड पीस ऑफ लैंड, उसकी प्रिय जो लैंड का पीस था उसके बारे में। विच इफ ही वर टू बिलीव द ओल्ड वुमेन, कि अगर वो उस ओल्ड वुमेन का यकीन करता तो वॉज परहैप्स ब्रीदिंग पीसफुली, तो शांति से वो सांस लेता। टेकिंग अ ब्रेक फ्रॉम द कंसेंट, और उसने क्या कहा, उसने सॉरी क्या कि एक, हाँ सच में एक ब्रेक इसको चाहिए। सीजलेसली ईयर राउंड कल्टिवेशन, सीजलेसली मीन्स विदाउट स्टॉपिंग, कंटिन्यूअस है ना, कल्टिवेशन होता है उसमें, मतलब कंटिन्यू हम खेतों को जोतते रहते हैं, उसमें बुआई करते रहते हैं ना। परहैप्स शी इज़ राइट, शायद वो सही कह रही थी। ही थॉट, उसने सोचा। एज ही अप्रॉच द विलेज, जब वो गांव में पहुंचा तो इट वॉज ऑलरेडी इवनिंग, शाम हो चुकी थी पहले से ही। द सन वॉज लो इन द स्काई, सन आसमान में था और बहुत लो था, यानी कि सनसेट हो रहा था। एंड व्हाट वाज दैट, अरे वो क्या था? वेलू फेल्ट अ कूल ब्रीज ऑन इज बैक, वेलू को उसकी बैक की तरफ से एक ठंडी सी हवा का झोंका आया। देन ही फेल्ट अ टाइनी ड्रॉप ऑन ही शोल्डर, और तब उसकी छोटी सी बूंद बारिश की उसके शोल्डर पर आई। ही लुक्ड अप, उसने ऊपर देखा। येस, हाँ, द क्लाउड्स वर गैदरिंग इन द डिस्टेंस, क्लाउड्स गैदर हो रहे थे। इट वॉज ग्रोइंग डार्क, अंधेरा हो रहा था। सून देयर वुड बी लाइटनिंग, और जल्द ही लाइटनिंग होगी। एंड थंडर, और गड़गड़ाहट। एंड स्वीट फ्रेगनेंस रेन, और खुशबू दार, है ना। हैव अ प्लीजेंट एंड स्वीट स्मेल, फ्रेगनेंस मीन्स, है ना, वो धीमी धीमी सी खुशबू जब मिट्टी में बारिश की बूंदें पड़ती हैं। वैल्यू रेन होम लाफिंग एंड हैप्पी, और वैल्यू खुश होता हुआ, हंसता हुआ और खुश होता हुआ अपने घर चला गया। सो दिस वॉज द स्टोरी ऑफ दिस chapter. I hope you all enjoyed this chapter very much. Now have a nice day ahead. Keep on learning. Thank you.